तुमने कोका कोला और पेप्सी की एड तो जरूर देखी होगी, लेकिन क्या तुमने कभी पेपर बोट की एड देखी है? बिना किसी एडवर्टाइजमेंट के पेपर बोट आज के टाइम कोका कोला पेप्सी जैसी कंपनियों को टक्कर देती है। लेकिन कैसे? पहला पॉइंट तो ये है, पेपर बोट की पैकेजिंग बड़ी यूनिक है। अगर तुम 10 अलग अलग ब्रांड की बॉटल्स के बीच में भी इसे रखोगे तो अलग ही समझ में आएगा कि ये पेपर बोट है। और पेपर बोट में फ्लेवर भी बहुत सारे आ जाते हैं जो कि लोगों को पसंद भी है। और कमाल की बात यह है कि पेपर बोट आपको 10 रुपए में मिल जाती है। बस इसी वजह से पेपर बोट की सेल होने लगी और ज्यादा मार्केटिंग की जरूरत ही नहीं पड़ी।